अक्सर लोग कहते हैं कि बिल्ली कभी भी अपने मालिक को इंपॉर्टेंस नहीं देती, लेकिन साइंस और माहिरों के मुताबिक ये सिर्फ एक मिथ है। बिल्ली के इग्नोर करने का मतलब ये नहीं कि वो आपसे मोहब्बत नहीं करती, बल्कि इसके पीछे कई बायोलॉजिकल और इमोशनल रीजंस होते हैं। बिल्ली आम इंसानों की तरह मूड वाली होती हैं। कभी वो बहुत प्लेफुल होंगी तो कभी वो बस तन्हाई चाहेंगी। जब आप बार बार बिल्ली को टच करते हैं या खेलने पर मजबूर करते हैं तो वो बोर्ड या इरिटेट हो जाती है। ऐसे में वो इग्नोर करके सिग्नल देती है कि अब बस करो, मुझे स्पेस चाहिए। कभी कभार इग्नोर करने के पीछे फिजिकल पेन या बीमारी भी होती है। अगर बिल्ली अचानक डिस्टेंस बनाए, खाने में इंटरेस्ट कम करे या छुपने लगे तो ये हेल्थ चेकअप का टाइम है। कभी कभार तो बिल्ली जानबूझकर भी आपको इग्नोर करती है ताकि देख सके कि आप उसे कितनी अहमियत देते हैं। ये बिल्कुल वैसा है जैसे बच्चे जिद में आकर पेरेंट्स को अवॉइड करते हैं। क्या आपकी बिल्ली भी आपको इग्नोर करती है?